अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में ये हमारे सामने एक शेयर बीम लोड सेल है, इसको आज हम रिपेयर करेंगे। इसको आज हम पूरा कंप्लीट खोलेंगे, उसके अंदर से सारा हम चेक करेंगे कि इसकी जो है स्ट्रेन गेज का इशू है या ब्रिज सर्किट का इशू है या कौन से इसके सर्किट वगैरह है, उसको हम सारा कंप्लीट डिटेल में चेक करेंगे और हम आपको बताएंगे कि इसको किस तरीके से आप रिपेयर कर सकते हैं। अक्सर इसके ब्रिज का इशू होता है, तो उसका यानी अलग से एक सर्किट मिल जाता है, वो हम रिप्लेस कर देते हैं और ये रिपेयर हो जाता है। लेकिन अगर इसकी स्ट्रेन गेज में इशू आ जाए तो वो आमतौर पे रिपेयर नहीं होती। वो फिर हम कोई ख़राब लोड सेल जो है वो हम इसका जो मेन सर्किट है उसको हम दूसरे ख़राब लोड सेल में लगा देते हैं, जिसके स्ट्रेन गेज ठीक हो। तो वो भी इस तरीके से दो लोड सेल आपस में रिप्लेस करके कोई एक लोड सेल को हम रिपेयर कर देते हैं। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड आप लोगों को ये वीडियो भी बड़ी पसंद आएगी। अगर आप लोगों को ये वीडियो से थोड़ा सा फ़ायदा हासिल हो तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलेंगे, ताकि हम लोग जो आप लोगों की हेल्प कर रहे हैं हमें ही पता लगे कि आप लोगों को इससे फ़ायदा भी हो रहा है या नहीं। उसके अलावा अगर आप लोग हमारे चैनल में न्यू हैं और अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन के ऊपर फ़ौरन क्लिक करें और साथ साथ बेल आइकन के ऊपर क्लिक करते हुए नोटिफिकेशन के ऊपर भी क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा, ताकि हम लोग जो भी आप लोगों के साथ जो वीडियो हम लोग अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को फ़ौरन मिल जाएगा। तो चलें दोस्तों, आज हम ये शेयर बीम लोड सेल है हमारे सामने, इसको हम रिपेयर करना सीखते हैं। सबसे पहले इसका जो लेवलिंग फुट है इसको हम ऊपर से हटा देते हैं। ये लेवलिंग फुट को हम साइड में कर देते हैं। ये हमारे सामने एक शेयर बीम लोड सेल आ गया है। अब ये इसके दो कवर हैं। अक्सर लोड सेल में ये क्या कहते हैं पिछली साइड पे होते हैं, अक्सर लोड सेल में साइडों पे होता है। तो इसके ये साइडों में है। ये दोनों पत्रियां हम यहाँ से इसकी हटा देंगे। ये वरा थोड़ी सी मुश्किल से खुलती हैं तो थोड़ा सा इस पर टाइम लग सकता है। ये फ्रेंड देख सकते हैं आप, ये पतरी हट गई है, ये सर्किट भी नज़र आना शुरू हो गया है। इसी तरीके से अब हम इस पतरी को भी हटा देते हैं। ये दोनों पतरियाँ हमारे सामने ये निकल चुकी हैं। आप देख सकते हैं ये ब्रिज सर्किट नज़र आ रहा है और ये इसकी केबल का जो है वो है। अब हम इसके अंदर से जो ये इन्होंने रखी है अंदर ताकि सर्किट डैमेज ना हो, इसको हम यहाँ से निकाल लेते हैं। सबसे पहले तो हमने चेक करना पड़ेगा कि इस लोड सेल में क्या मसला है, कि वेट वेरिएशन का मसला आ रहा है या इसमें क्या कहते हैं कनेक्शन का इशू है, कोई कनेक्शन चल नहीं रहा, या फिर अगर जो भी मसला है उस हिसाब से हम इसके अंदर से ये निकालेंगे। अगर वेट वेरिएशन का मसला है तो हमने यहाँ से जो है ये सारा सर्किट हमने यहाँ से क्लियर करेंगे, और क्या इसकी रेजिस्टेंस में इशू है, क्या आईसी का इशू है, वो सारा हम रिप्लेस वगैरह कर देंगे। यहाँ से हम ये क्लियर करेंगे तो ये सारा कुछ क्लियर साफ़ हो जाएगा। आप ये बड़े ध्यान से कीजिएगा क्योंकि मुझे तो पता है कि कहाँ क्या क्या सर्किट हैं, मैं उस हिसाब से यहाँ से क्लियर कर रहा हूँ। लेकिन ज़रा से भी कोई डैमेज हो गया तो आपका लोड सेल ये बिल्कुल बेकार हो सकता है। ये फ्रेंड आप देख सकते हैं कि ये मैंने क्लियर कर दिया है। अच्छा, इसका ये भी मसला भी है कि ये जो लोड सेल है इसको बिल्कुल किसी ने ना नज़दीक से ये काट दिया है, तो इस टाइम जो है ये बिल्कुल किसी काम का भी नहीं है। यहाँ पर हम इसके सिंपल ये कनेक्शन करेंगे और अगर वेट वेरिएशन आ रही होगी तो फिर हम इसका जो ब्रिज सर्किट है वो हम चेंज कर देंगे। तो अब इसमें देख लेते हैं कि किस चीज़ का इशू है। सबसे पहले तो हम इसकी केबल जो है वो लगा देते हैं, नई केबल लगा देते हैं। ये आप देख रहे हैं ये सारा कुछ यहाँ से निकल गया है। इसको हम एक साइड पे कर देते हैं, बाद में हम उठा लेंगे इसको भी। जी फ्रेंड, अब हम एक काबिया लगा देते हैं यहाँ पर।
ये आप 4 रेजिस्टेंस चेक कर रहे हैं, ये इसका ब्रिज सर्किट है। लेकिन सबसे पहले हम जो हैं ये जो हम लोड सेल के सबसे पहले कनेक्शन करके चेक कर लेते हैं कि इसकी क्या रेजिस्टेंस आ रही है, कि ब्रिज सर्किट का इशू है या इसकी एक गेज का इशू है। उसके लिए हम सबसे पहले यहाँ पे केबल लगा लेते हैं। ये केबल एक बनी हुई है मेरे पास, तो केबल यहाँ पे हम लगा देते हैं। ये आप देख सकते हैं ये केबल लग गई है, अंदर से निकल आई है। अब हम इसको फोल्डिंग कर देते हैं। सबसे पहले हम ब्लैक केबल लगा लेते हैं यहाँ पर। जी फ्रेंड, इसके अंदर आप ये देख सकते हैं कि ये हमने कनेक्शन कर चुके हैं। ये सारी तारों के कनेक्शन हो चुके हैं इसके अंदर। अब हम इसकी रेजिस्टेंस चेक कर लेते हैं। रेजिस्टेंस हम पहले वैसे इसके अंदर से भी चेक कर सकते थे, लेकिन मुझे आइडिया था कि क्या क्या इसकी होती हैं। अब हम ये चेक कर लेते हैं इसकी ये जो है ये एक्सपेक्टेशन हमने बनाई थी, ये 448 शो कर रहा है। इसका मतलब है ये बिल्कुल 348 शो कर रहा है और ये 346 शो करनी चाहिए, 46 और 47। ये आप देख सकते हैं कि ये आप देख रहे हैं ये 347 और ये एक्सपेक्टेशन 348 है। तो इसका मतलब है कि ये लोड सेल का खाली कनेक्शन का इशू था। ये इसकी जो वायर थी ये डैमेज हुई थी। लेकिन अगर इसके अलावा इसकी स्ट्रेन गेज का मसला होता तो हमने ये पहले चेक करना था। अगर ये फिर भी रीडिंग ये आउट देता, हमें कोई और अपनी मर्जी है कोई भी रीडिंग देता, तो हमने फिर ये जो पूरा इसका बोर्ड है ये हमने निकाल के अंदर स्ट्रेन गेज के जो कनेक्शन है वो हमने चेक करने थे कि स्ट्रेन गेज शार्ट है या स्ट्रेन गेज का क्या इशू है। उस हिसाब से अगर स्ट्रेन गेज ठीक होती इसकी तो हम ये ब्रिज सर्किट हम चेंज कर देते, तो ये लोड सेल फिर भी ठीक हो जाना था। तो अब ये लोड सेल इस टाइम बिल्कुल ठीक है, कनेक्शन हमारे इस टाइम बिल्कुल ठीक हैं। अब हम जो है इसको हम फिलिंग कर देते हैं इन दोनों साइडों की। ये ब्रिज सर्किट था आपके सामने और ये यहाँ पर हमने कनेक्शन किए थे। तो ये हमारे सामने आप देख सकते हैं कि ये हमारे पास गन है और इसके साथ हम इसको फिलिंग कर देते हैं। ये आप देख सकते हैं कि ये इस टाइम बिल्कुल फिल हो गया है। इसी तरीके से हमने इस सर्किट को भी फिल कर देना है। जी फ्रेंड, इस तरीके से जो है ना आपने दोनों साइड के ये फिल कर देना है ताकि ये सर्किट जो है डैमेज ना हो। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अपनी राय का इज़हार इस वीडियो को लाइक करके दीजिएगा और कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी। उसके अलावा अगर आप लोगों को वेइंग स्केल से रिलेटेड कोई भी टेक्निकल क्वेश्चन है तो आप कमेंट्स करके हमारे से पूछ सकते हैं। उसके अलावा अगर आप लोगों को वेइंग स्केल से रिलेटेड कोई भी पार्ट्स, इंडिकेटर, लोड सेल, जंक्शन बॉक्स या कोई भी वेब ब्रिज कोई परचेज़ करना हो तो आप हमारे से व्हाट्सएप पर कमेंट्स करके हमारे से उसका रेट वगैरह पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।